अगर आप भी चाहते हैं कि आपके फ्रिज में हमेशा चीज़ें फ्रेश रहे, अच्छी कूलिंग हो, तो कुछ सिंपल से स्टेप्स फॉलो करें। कभी भी फ्रिज में बहुत ज़्यादा सामान ना रखें। ऐसा करने से कंप्रेसर पे भी असर पड़ता है और हमारी चीज़ें जो हैं जल्दी ठंडी भी नहीं होती और बिजली का बिल भी ज़्यादा आता है। दूध वगैरह अगर आप अपने फ्रिज में रख रही हैं तो इसे हमेशा ढक के रखें और एक गीले कपड़े से डेली अपने फ्रिज को कुछ इस तरीके से अगर आप पोंछेंगे तो आपका फ्रिज जो है वो हमेशा आपको साफ़ सुथरा मिलेगा। फ्रिज का हैंडल जो है इसे तो हम दिन में न जाने कितनी बार खोलते हैं तो इस पे काफ़ी सारी गंदगी लग जाती है हमारे हाथों से, इसलिए इसे भी साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। एक गीला कपड़ा लेके आप इसे दिन में 1 से 2 बार क्लीन करें और एक मैट आप अपने फ्रिज के पास ज़रूर रखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई चैनल।